खांसी के लिए सबसे बेहतरीन ये सिहुड़ का पेड़ है। इससे खांसी, इसका रस निचोड़ो, हल्का गर्म करके पिला दो, 3 दिन से 4 दिन में खांसी आपको समाप्त हो जाता है। यह है सिहुड़। दोस्तों देख लो, यह है सिहुड़ का पेड़। यह है खांसी के लिए सबसे फ़ायदेमंद है। इसका पत्ती तावा पर गर्म करो और इसके रस निचोड़ के थोड़ा हल्का नमक डाल के आप पी लो, ठीक हो जाएगा।